वेलकम बैक दोस्तों, वेलकम बैक टू द व्लॉग। एंड आज हम लोग जा रहे हैं एक स्पेशल ट्रिप पे, जो कि एक वाटरफॉल की ट्रिप होगी। तो ये कुछ आई बिलीव 10 किलोमीटर का डिस्टेंस होगा। एंड मैं कोशिश करूँगा आपको पूरी जर्नी दिखाऊँ इस ब्लॉग में। एंड हमें एक फेरी की टिकट लेनी पड़ती है यहाँ से, बिकॉज जो जगह है वो अंडमान से थोड़ी दूर है। तो इसके बीच में एक फेरी चलती है। तो जो फेरी है हमें उसकी टिकट लेनी पड़ती है। कुछ तकरीबन 30 to 40 रुपीज़ की टिकट होती है वो। तो वो सब कुछ दिखाएंगे आपको इस ब्लॉग पे, तो बने रहिए। एंड पूरी जर्नी आपको दिखाऊंगा मैं। तो चलिए चलते हैं। तो राहुल को बच्ची है क्या? टीम हमारी रेडी हो रही है दोस्तों, ये एडवेंचरस ट्रिप के लिए। तो देखिए सब एक से एक एक्सपर्ट बंदे। रेडी? भाई तो आ चुके हैं फेरी पे। यही वो फेरी है जहाँ से हमें ट्रैवल करना है दूसरे आइलैंड पे। एंड चलो मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ से आपको टिकट्स लेनी है। जो आपको इस सामने छोटा सा हट टाइप दिख रहा है ना, ये आपको यहाँ से टिकट्स लेनी होती है। कुछ अराउंड 10-20 रुपीज़ की टिकट होती है। अगर आप अपनी ओन व्हीकल पे आ रहे हो तो उसके कुछ 40 रुपये चार्जेस लगते हैं। एंड ये फेरी, एंड ये यहाँ पर कुछ लोग हमारे साथ जो ट्रैवल कर रहे हैं दूसरे आइलैंड पर।
लोग आ चुके हैं ये बम्बू फ्लैट जेट्टी पे एंड यहाँ से हम अभी अपनी जर्नी कंटिन्यू करेंगे वाटरफॉल। बने रहिए वीडियो पे दोस्तों। चलिए हम चल रहे हैं अभी वाटरफॉल के लिए एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट पॉइंट पे, दिखाते हैं। 5 किलोमीटर विम्बलीगंज। अभी यहाँ से 5 किलोमीटर आगे ही विम्बलीगंज है एंड वहाँ से 2 किलोमीटर और ट्रैवल करना है हमें। देन फाइनली हम अपनी ट्रैकिंग की जर्नी शुरू करेंगे और वहाँ से दिखाएंगे आपको। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपने डेस्टिनेशन पे और यहाँ से हम अपनी ट्रैकिंग शुरू करेंगे फॉर वाटरफॉल। देखिए यहाँ पर आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ की सराउंडिंग्स और यहाँ पर ये एक छोटा सा पार्किंग का दिया है इन्होंने। यहाँ पर आप स्कूटी और गाड़ी पार्क कर सकते हो। फ़िलहाल हमने यहीं पर पार्क की हुई है एंड ये हमारे साथ वाले उन्होंने यहाँ पर पार्क की हुई है। और ये है एंट्रेंस दोस्तों, यहाँ से आपको एंटर करना है फॉरेस्ट के लिए। तो ये ट्रैक पूरा ही अमेजिंग होने वाला है। मैं आपको डिफरेंट एंगल से दिखाऊंगा